Hey all, welcome back to my channel. Today I have brought a video on NTA UGC NET November question paper of computer science and application. So this is the part 5 of the videos. If you have not watched my previous videos, do watch it. I am giving the link of the playlist below. Here what you are going to get, you are going to get the solutions of some questions well explained along with the concepts. So why not together prepare for the coming exam? If you are new to my channel, then I would like to tell you ki every alternate day I bring videos on solutions of the question papers of UGC NET. So you can watch them, learn from them, solve along with me and qualify for your exam. So let's get started. Okay, so seeing the first question, that consider L is equal to L1 intersection L2, and L1 is given as this strings and L2 is given as like this. Now they want that the language L is recursively enumerable but not context free, or regular, or context free but not regular and not recursive. So first of all, those who are new to such kind of topics, let me tell you, this question is from theory of computation. Why theory of computation? Yeah, you can say theory of computer science, yeah, theory of automata or automata theory. You see, it is necessary if you are going to know compiler designing. Okay, so for knowing compiler designing, you need to have the base of theory of computer science. So ye paper mein hai ki actually this paper is all about automata, languages and grammar. What is an automata? See, it is derived from the Greek word called as automaton. So when I say automaton, we come to know that it is automatic. यानी कि ऑटोमेटा मतलब एक सेल्फ एक्टिंग मशीन या सेल्फ ऑपरेटिंग मशीन बोलो, विदाउट ह्यूमन इंटरवेंशंस इट वर्क्स. ओके, सो व्हाई दिस ऑटोमेटा नीडेड? बिकॉज साइंटिस्ट नीड टू अंडरस्टैंड हाउ द मशीन इज सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स. ओके, सो टू नो हाउ द मशीन सॉल्व्स द प्रॉब्लम, वी नीड ऑटोमेटा. वेयर इज दिस ऑटोमेटा यूज्ड? इट इज यूज फॉर मॉडलिंग, फॉर वेरिफिकेशन ऑफ सॉफ्टवेयर, फॉर डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम्स एंड रियल टाइम सिस्टम्स. There are in all 4 types of automata which we are going to discuss in a while. Okay, so that was all about automata. Now coming to languages, what is a language? It is a set of string. Yes, if I am saying a sentence like Ram is a boy, yes, so the sentence is belonging to my language, right? And this sentence Ram is a boy is containing set of strings, that is Ram is a boy. Yes, so that is a language. Now how do I get the language? Yes, because of grammar, some set of rules I follow to generate those strings. Okay, so grammar is what? It is a formal set of rules which tells how the string in a language are formed. So how the strings are formed in a language, that is told by the grammar. I like to tell you that grammar is having 4 tuples, that is variable, terminal, P production rule and S the start symbol. S is the start symbol, P are the production rules, that are the set of rules you are going to use because you want to derive some strings out of this grammar. This terminal variable, that is the symbols which are going to come at an end, and these are the variables. Okay, so all these variables and terminals are finite set, finite non-empty sets. So coming on to the different types of languages and grammar and automata, so you see we have 4 type of automata, that is finite automata, push down automata, linear bounded automata and Turing machine. Okay, so and 4 types of languages we have: regular language, context free language, context sensitive language and recursively enumerable language. Okay, or this language can be generated by using regular grammar. The grammar related to context free language would be context free grammar. Here it would be context sensitive grammar. Yes, your unrestricted grammar would be there. Okay, as you see how they are related, finite automata, the automata that will handle the regular language is finite automata. The automata that would deal with the context free language is push down automata. The one dealing with context sensitive is linear bounded automata. And unrestricted grammar ya recursively enumerable language ke sath jo deal karega wo hoga Turing machine. So what is there different in all this kind of grammar? The production rules would differ. Yes, the production rules of each kind of grammar would differ, which will make it different from one another. So ye maine aapko bata diya automata kitna hai, type of languages bhi bata diya, type 3 language, type 2 language, type 1 language, type 0 language.
अगर आप सबसेट रिलेशन फाइंड करने का कोशिश करोगे तो रेगुलर लैंग्वेज इज अ सबसेट ऑफ कंटेक्स्ट फ्री लैंग्वेज विच इज़ अ सबसेट ऑफ कंटेक्स्ट सेंसिटिव लैंग्वेज विच इज़ अ सबसेट ऑफ रिकर्सिव एन्यूमरेबल लैंग्वेज। ओके, सो ये हो गया सबसेट रिलेशन बिटवीन लैंग्वेजेस। अगर आप पावर की बात करोगे, पावर ऑफ ऑटोमेटा, तो फाइनाइट ऑटोमेटा का पावर इज लेस दैन पुश डाउन ऑटोमेटा का पावर, विच इज़ लेस दैन लीनियर बाउंडेड ऑटोमेटा का पावर, लेस दैन ट्यूरिंग मशीन का पावर। यस, सो दैट वॉज रिगार्डिंग द सबसेट रिलेशन एंड द पावर ऑफ ऑल डिफरेंट काइंड ऑफ ऑटोमेटा। तो अभी आपको समझा होगा कि कंटेक्स्ट सेंसिटिव ये सब क्या होता है, और आपको एडिशनल बातें बताओ तो देखो, फाइनाइट ऑटोमेटा ठीक है, फाइनाइट ऑटोमेटा के पास इनफ मेमोरी नहीं होता है, बट अगर इसमें मैं एक स्टैक ऐड कर दूँ ना, दैट इज इक्वल टू अ PDA। यस, अ PDA। सो फाइनाइट ऑटोमेटा में प्लस स्टैक किया तो वी आर गोइंग टू गेट अ PDA। सी योर दे हैव आस्क्ड द इंटरसेक्शन ऑफ टू लैंग्वेजेस। अब मुझे ना पहले तो ये फाइंड करना पड़ेगा कि ये कौन सा काइंड ऑफ लैंग्वेज है और ये कौन सा काइंड ऑफ लैंग्वेज है। तो या तो आप टाइप ऑफ लैंग्वेज फाइंड कर पाओ इसमें से तो ठीक है, अदरवाइज वॉट यू कैन डू इट, दे हैव सेट द इंटरसेक्शन, राइट, दे हैव सेट अस द इंटरसेक्शन ऑफ बोथ द लैंग्वेजेस। सो इफ यू सी वॉट कुड बी द इंटरसेक्शन बिटवीन देम, 0, 1, 2 तक है, तो ऑफकोर्स ये बाद वाला जो पार्ट है वो इंटरसेक्शन पार्ट में आएगा ही नहीं, तो 0 आएगा, 1 आएगा और 2 आएगा हमारे स्ट्रिंग्स में। लेट्स कंसीडर दिस एज MM, सिंगल 2, एज 2 एंड 2 रेस टू के में इंटरसेक्शन क्या होगा, 2 का ही हो सकता है। यस, 1, 2 कैन कम, राइट, सो इट इज़ 2, सो दिस इज़ अ इंटरसेक्शन दैट विल कम। नाउ इज दिस अ वॉट काइंड ऑफ लैंग्वेज, इट इज़ नॉट अ रेगुलर काइंड ऑफ लैंग्वेज। Why? Because regular language के लिए, regular grammar के लिए चीज़ें याद रखने के लिए ऑटोमेटा के पास कुछ नहीं है। जैसे PDA था तो PDA के पास स्टैक होता है जो कि याद रख सके कि कितना ज़ीरोज गया और कितना वन गया। ओके, जितना ज़ीरो गया उतना वन है तो PDA याद रख सकता है, फाइनाइट ऑटोमेटा वो याद नहीं रख सकता। तो याद नहीं रख सकता मतलब कि ये रेगुलर ग्रामर तो होगा ही नहीं, ठीक है। तो इतना क्लियर हुआ कि नॉट रेगुलर, दैट मच वी आर क्लियर नाउ। ओके, सो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, ये ऑप्शन भी वैलिड नहीं होगा। नाउ आउट ऑफ दिस टू, वेदर इट इज कंटेक्स्ट फ्री और नॉट, दैट यू विल हैव टू वैलिडेट, राइट। सो हाउ डू आई वैलिडेट कंटेक्स्ट फ्री, कंटेक्स्ट फ्री लैंग्वेज को हैंडल करने के लिए कौन सा ऑटोमेटा है, पुश डाउन ऑटोमेटा है ना, तो पुश डाउन ऑटोमेटा तो याद रख सकता है कि जितना नंबर ऑफ जीरोज पुश किया है उतना नंबर ऑफ वंस है, तो अगर एक जीरो पॉप हुआ यानी कि वन, अदर जीरो वुड बी पॉप दैट इज अनदर वन, मतलब जब जीरो हो तब पुश कर दो, यस, और जब वन रीड करना हो तो वन के लिए एक एक जीरो को पॉप कर दो। तो जैसे पहला जीरो वन रीड किया तो पहला जीरो को पॉप किया, फिर दूसरा वन को रीड किया तो दूसरे जीरो को पॉप किया। तो इस तरीके से ये नंबर, अगर जीरो रेस टू एम और वन रेस टू एम और टू है तो दिस कैन रिमेंबर द नंबर ऑफ जीरोज एंड वन, तो इट इज़ अ कंटेक्स्ट फ्री लैंग्वेज। तो कंटेक्स्ट फ्री लैंग्वेज बट नॉट रेगुलर विल बी द करेक्ट आंसर फॉर दिस। सी थोड़ा मुश्किल है ये वाला काइंड ऑफ क्वेश्चन सॉल्व करना, लेकिन इसी तरीके से आप थोड़े गेसेस करके, स्मार्ट वर्क करके, कुछ ऑप्शंस को एलिमिनेट करके, कुछ ऑप्शंस जो बचेंगे उसमें से सही आंसर आप निकाल सकते हो। ओके, कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, लेट L1 एंड L2 बी द लैंग्वेजेस ओवर सिग्मा ए एंड बी रिप्रेजेंटेड बाय द रेगुलर एक्सप्रेशंस लाइक दिस एंड दिस। सी नाउ दे आर टेलिंग कि वॉट इज ट्रू विथ रेस्पेक्ट टू द टू लैंग्वेजेस, ठीक है, विच इज़ प्रॉपर सबसेट और इंटरसेक्शन इज 5 और द लैंग्वेजेस आर इक्वल। अभी देखो, जब भी ना रेगुलर एक्सप्रेशन दिया होगा ना तो आप है ना उसका ऑटोमेटा का डायग्राम बना दो, ठीक है। ऑटोमेटा का डायग्राम बनाना मतलब ट्रांजिशन सिस्टम बनाना, ट्रांजिशन सिस्टम बनाना। तो अभी मैं ना इसका ट्रांजिशन सिस्टम बनाती हूँ। देखो, जब भी ए प्लस बी होगा तो ट्रांजिशन सिस्टम में क्या होगा, स्टेट्स होगा और फ्लो होगा विथ इनपुट। जैसे अभी स्टेट है Q1 और ये है से Q2, ठीक है, ये इनिशियल स्टेट है, इसके लिए एरो डाला है,
फ्लो होगा ऐसे, ये ए इनपुट के साथ क्यू टू पे जाएगा, क्यू वन है ए इनपुट के साथ क्यू टू पे जाएगा, क्यू टू है से बी इनपुट के साथ फाइनल स्टेट पे जाएगा, ठीक है, ऐसे फाइनल स्टेट होता है। तो इस तरीके का ट्रांजिशन डायग्राम हमको बनाने, तो जब भी ए प्लस बी है इसका मतलब होता है ए कॉमा बी, इट्स यूनियन, इट्स वॉट यूनियन ऑपरेशन, ओके, सो इट्स ए कॉमा बी। व्हेनेवर आई से ए बी इट मीन्स इट इज कॉन्कैटिनेशन, इट इज वॉट कॉन्कैटिनेशन। और जब भी मैं ए स्टार बोलूँ तो ये है लीन क्लोजर, लीन क्लोजर। तो जब ए प्लस बी बोला है यानी कि ए बी दोनों, जब ए बी बोला है तो ये कॉन्कैटिनेशन है ए के बाद बी, और ए स्टार यानी कि लीन क्लोजर, ओके। लीन क्लोजर मतलब क्या, इसमें एम्प्टी स्ट्रिंग भी आता है, सिंगल ए वाला स्ट्रिंग भी आएगा, डबल ए वाला भी आएगा, ट्रिपल ए, फोर टाइम्स ए, डॉट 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 डॉट, ये होता है ए स्टार का मतलब। समझ में आया अभी आपको? तो देखो, अगर मैं आपको एक एक्सप्रेशन देती हूँ ए प्लस बी स्टार, इसका मतलब क्या है, देखो इनिशियल स्टेट होगा कोई ना कोई, ठीक है, ए प्लस बी, ए प्लस बी मतलब क्या, ए कॉमा बी इनपुट, स्टार बोला, स्टार मतलब क्या, लूप। स्टार कैसे रिप्रेजेंट करेंगे हम डायग्राम में, लूप से रिप्रेजेंट करेंगे, क्योंकि देखो ना, अगर जैसे ए की स्टेट लिया क्यू वन और इस पर दिया ए, तो ये एक टाइम ए हो गया, अगर ये वापस से लूप लेके जाएगा तो डबल ए हो जाएगा, वापस से थ्री टाइम इसने लूप ले गया तो ट्रिपल ए इनपुट आ गया। समझ में आया? तो ये ए, और ये क्या स्ट्रिंग्स है, ए स्टार वाला ही स्ट्रिंग्स है ना, ठीक है। तो जब भी वो स्टार होता है ना तो हम लोग लूप कंसिडर करते हैं। कॉन्कैटिनेशन अगर आपको बोला तो ये कॉन्कैटिनेशन कैसे होगा, वन आफ्टर अदर, Q1 है, Q1 से A इनपुट लेके एक स्टेट पे गया Q2 पे, फिर Q2 से B इनपुट लेके कोई स्टेट पे जाएगा, ये ऐसे A कॉमा B, सॉरी A B ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं कॉन्कैटिनेशन से, ठीक है, एक के बाद एक। जब प्लस होता है तो A कॉमा B करके हम उधर के उधर ही स्टेट पे लिख सकते हैं, और जब स्टार होता है तो सेल्फ लूप होगा, ठीक है। तो अभी हमारे एक्सप्रेशन के लिए हम बनाएं डायग्राम, तो अभी हमारे पास है ए प्लस ए स्टार प्लस बी द होल स्टार। अभी देखो ए स्टार है और ये बी है और द होल स्टार है, मतलब कि एक स्टेट है क्यू वन, लूपिंग होगा क्योंकि स्टार है। अब ए स्टार प्लस बी ना ये ऐसे ऐसे ही आएगा ए कॉमा बी से, इसका कोई और तरीका नहीं है, ए स्टार भी कर लोगे तो लूप आ गया और फिर बी, ए है ना, ए स्टार करोगे तो लूप आ गया ए स्टार, और फिर आप कंसिडर कर रहे हो कॉमा बी, द होल स्टार कंसिडर करोगे तो भी यही आने वाला है, ठीक है। तो फिर ये हो गया फर्स्ट का डायग्राम, और दूसरे रेगुलर एक्सप्रेशन का ए प्लस बी द होल स्टार आप बोलो, तो ये तो मैंने अभी बताया ना आपको कि क्यू वन अगर स्टेट है, ए प्लस बी है तो मतलब स्टार है तो लूप हो गया, ए प्लस बी मतलब ए कॉमा बी। तो आप देख रहे हो कि दोनों रेगुलर एक्सप्रेशन के लिए सेम काइंड ऑफ डायग्राम बन रहा है, मतलब सेम ऑटोमेटा बन रहा है, क्या बन रहा है, सेम ऑटोमेटा। तो जब सेम ऑटोमेटा रहेगा ना, इक्विवेलेंट ऑटोमेटा रहेगा, तो जो सेट ऑफ स्ट्रिंग्स जनरेट होगा यहाँ से वो इक्वल रहेगा जो भी सेट ऑफ स्ट्रिंग्स जनरेट होगा यहाँ से, ये याद रखो। अगर दो ऑटोमेटा सेम है, इक्विवेलेंट है, डायग्राम में तो सेम दिख रहा है, राइट, तो जो भी सेट ऑफ स्ट्रिंग ये पहले वाले ऑटोमेटा से जनरेट होगा तो दूसरे वाले ऑटोमेटा से भी वही सेम जनरेट होगा, मतलब लैंग्वेज दोनों का भी क्या हो गया, इक्वल। तो हमारे केस में अगर ये दोनों रेगुलर एक्सप्रेशन है जिससे कि ऑटोमेटा डायग्राम बना के भी हमको समझ में आ रहा है कि सेम सेम है, यानी कि दोनों लैंग्वेज क्या है, इक्वल। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, L1 इक्वल L2। देखो काफ़ी अलग अलग क्वेश्चंस आते हैं जब ये टॉपिक आता है, तो थोड़ा थोड़ा मतलब ट्रिक अप्लाई करके, स्मार्ट वर्क अप्लाई करके ही सॉल्व होगा ये सारा क्वेश्चंस, ठीक है। अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू, तो बिफोर रीडिंग द स्टेटमेंट आई विल शो यू अ टेबल ऑफ क्लोजर प्रॉपर्टी ऑफ लैंग्वेजेस। ये टेबल आप याद कर लोगे ना तो बस मोस्ट ऑफ द वर्क ऑफ योर्स वुड बी डन, ओके। पहले टेबल को कैसे समझना है मैं ये बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने चार टाइप ऑफ लैंग्वेजेस लिख दिए, रेगुलर, CFL दैट इज कंटेक्स्ट फ्री, कंटेक्स्ट सेंसिटिव, और रिकर्सिवली एन्यूमरेबल या अनरिस्ट्रिक्टेड ग्रामर, ओके। सो ये ऑपरेशंस, यूनियन, यूनियन यस मतलब क्या, कि अगर L1 रेगुलर लैंग्वेज है और L2 भी रेगुलर लैंग्वेज है तो जो यूनियन होगा ना इनका वो भी रेगुलर होगा, इसके लिए यस है उधर। समझ में आया? CFL में भी यस, मतलब
CFL Union CFL language, the result would be CFL only. वैसे अब जैसे यहाँ पे no आया है, यहाँ पे no का मतलब क्या है कि अगर CFL language है, L1 जो है अगर CFL language है और L2 जो है वो CFL language है, तो इनका intersection आप करोगे तो वो CFL नहीं होगा. इसका मतलब CFL is not closed under intersection. CFL is not closed under set difference operation. CFL is not closed under complement operation. ठीक है, regular language is closed under union, यानी कि दो regular language का union regular होगा, दो regular languages का intersection भी regular होगा. ऐसे तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो. देखो बाकी तो सब yes ही है, तो इसे better आप जो no है उसी को याद कर लो, तो हो गया आपका table याद, है ना. तो अभी हमारा क्वेश्चन भी इसी के ऊपर है, क्लोजर प्रॉपर्टी के ऊपर. चलो देखते हैं फिर. अब बोला है कि विच ऑफ द स्टेटमेंट इज ट्रू, तो हम लोग बोल देते हैं यूनियन ऑफ टू कंटेक्स्ट सेंसिटिव इज ट्रू, कंटेक्स्ट सेंसिटिव यस ये ट्रू है. इंटरसेक्शन इज कंटेक्स्ट सेंसिटिव नो फॉल्स, कॉम्प्लीमेंट फॉल्स. तो देखो द लैंग्वेज इज कंटेक्स्ट सेंसिटिव, इट कैन बी एक्सेप्टेड बाई डिटर्मिनिस्टिक पुश डाउन ऑटोमेटन. तो मैं यहाँ बता दूँ कि देखो दो पुश डाउन ऑटोमेटा होता है, डिटर्मिनिस्टिक पुश डाउन ऑटोमेटा और दूसरा होता है नॉन डिटर्मिनिस्टिक पुश डाउन ऑटोमेटा. ठीक है, इसमें पावर है ना नॉन डिटर्मिनिस्टिक पुश डाउन ऑटोमेटा की ज़्यादा होती है देन डिटर्मिनिस्टिक पुश डाउन ऑटोमेटा. जो डिटर्मिनिस्टिक पुश डाउन ऑटोमेटा है ना, ये डिटर्मिनिस्टिक कंटेक्स्ट फ्री लैंग्वेज को एक्सेप्ट करेगा. ठीक है, तो ये भी इसकी वजह से फॉल्स हो जाता है. तो ट्रू कौन है, ऑप्शन वन, यानी कि यूनियन ऑफ कंटेक्स्ट फ्री लैंग्वेजेस कंटेक्स्ट फ्री. तो आप टेबल याद रखोगे तो ऐसे काइंड ऑफ क्वेश्चंस भी आपको इजीली सॉल्व करने को आएगा. ठीक है, तो यहाँ पे तीन क्वेश्चंस TOC को लेकर थे. अब ये है DCN का क्वेश्चन, डेटा कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क का. हैमिंग डिस्टेंस के ऊपर है, एरर करेक्टिंग एंड एरर डिटेक्टिंग कोड्स के ऊपर है, तो हम इसे सॉल्व करते हैं. क्या है, कंसिडर अ कोड विथ 4 वैलिड वर्ड्स, द कोड हैज़ डिस्टेंस 5, इफ द कोड वर्ड अराइव्ड इज दिस देन व्हाट इज द ओरिजिनल कोड. कोड डिस्टेंस 5 दिया है और अगर कोड वर्ड जो अराइव्ड हुआ है वो ये है, तो ओरिजिनल कोड वर्ड क्या है इन चारों. सी, तो यहाँ पे हैमिंग डिस्टेंस इज चेक बिटवीन टू स्ट्रिंग्स ऑफ इक्वल लेंथ, इट इज़ अ नंबर ऑफ पोजिशंस एट विच करस्पॉन्डिंग सिम्बल्स आर डिफरेंट. करस्पॉन्डिंग सिम्बल्स जहाँ जहाँ पे भी डिफरेंट होगा वो नंबर ऑफ पोजिशंस विल काउंट टू द हैमिंग डिस्टेंस. इट इज़ यूज फॉर एरर डिटेक्शन एंड एरर कनेक्शन व्हेनेवर द डेटा इज ट्रांसमिटेड ओवर द नेटवर्क. ओके, सो कमिंग बैक यो, फॉर करेक्टिंग के बिट एरर्स, इफ यू वॉन्ट टू करेक्ट के बिट एरर्स, हैमिंग डिस्टेंस शुड बी 2K+1. A minimum hamming distance between any of two of its code words should be at least 2K+1, you can see. ठीक है, minimum hamming distance कोई भी दो code words के बीच में at least 2K+1 होना चाहिए. ठीक है, तो अभी हमें यहाँ पे distance कितना दिया है 5, तो हम इसी formula को use करके equal to 5 करते हैं, तो हमें क्या आएगा 2K=4K=2, यानी कि इससे पता चला कितना bit error है यहाँ पे हुआ है, 2 bit errors हुआ है. ओके, तो ये एक हिंट मिला आपको कि 2 बिट एरर हुआ है. अब क्या करोगे आप, जो भी आपको ऑप्शंस में कोड दिए हुए हैं, वो कोड को आप जो कोड अराइव्ड हुआ है उसके साथ XOR ऑपरेशन करोगे, है ना. जो भी कोड दिए हैं उसके साथ आप XOR ऑपरेशन करोगे. तो फर्स्ट वाला मैं ले लेती हूँ, इट इज़ 7 टाइम्स 0 है फिर 111. इसको क्या करना है, XOR ऑपरेशन करना है किसके साथ, फर्स्ट ऑप्शन के साथ. फर्स्ट ऑप्शन भी लिख दिया मैंने यहाँ पे. XOR ऑपरेशन क्या है, अगर डिफरेंट रहेगा बिट्स तो 1, अदरवाइज 0. सेम दैट इज़ यहाँ पे आंसर आएगा 000, फिर ये डिफरेंट है तो 11, और फिर बाकी सेम है तो फिर ऐसे, तो ये आंसर आया. तो यहाँ पे कितना बिट है, हाउ मेनी यू आर टू गोइंग टू काउंट द नंबर ऑफ वन, सो योर 2 बिट्स आर डिफरेंट. और यू कैन से कि करस्पॉन्डिंग बिट्स चेक किया तो कहाँ पे डिफरेंट बिट है, ये दो जगह पे डिफरेंट बिट है ना. 2 बिट एरर था हमारा, तो हमें ये 2 बिट एरर मिला. अगर आप सेकेंड ऑप्शन के साथ करने जाओगे
XOR ऑपरेशन, तो ये मेरा अराइव्ड है। अराइव कोड वर्ड ये है, इसको XOR ऑपरेशन करो सेकंड वाला ऑप्शन के साथ। क्या होगा, ये आएगा आंसर, है ना। तो यहाँ पे कितना बिट एरर आया, 3 बिट एरर आया। तो ऐसे ही आप थर्ड ऑप्शन के साथ भी चेक करो, फोर्थ के साथ भी करो, बट क्योंकि हमें कोड डिस्टेंस से पता चल गया कि जो भी एरर हुआ है वो 2 बिट एरर हुआ है, तो 2 बिट एरर वाला हमारा कौन सा ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन। तो इसका आंसर ओरिजिनल कोड वर्ड क्या था, ये, यानी कि कौन कौन सी करस्पॉन्डिंग बिट चेंज हो गई, कितनी करस्पॉन्डिंग बिट चेंज हो गई और कौन कौन सी हुई, उस हिसाब से हम ओरिजिनल कोड वर्ड को फाइंड कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा, जो भी 4 questions डिस्कस किए हैं। थैंक यू ऑल फॉर वॉचिंग। इफ़ यू वॉन्ट मी टू मेक सच मोर वीडियोज, प्लीज़ क्लिक ऑन द लाइक बटन एंड डू सब्सक्राइब माई चैनल एंड शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स। दिस वीडियोज़ आर रियली गोइंग टू हेल्प यू गाइस। थैंक्स।